क्या होता दुनिया का सबसे बड़ा सांप टाइटेनोबोआ आज भी जिंदा होता? यह सांप लगभग 60 मिलियन साल पहले रहता था। इसकी लंबाई थी करीब 42 से 47 फीट यानी 13 से 14 मीटर थी। उसका वजन था 1 टन यानी 1000 किलो तक था। बड़े शिकारी के लिए जंगल में भारी मात्रा में भोजन जैसे मगरमच्छ, बड़े स्तनधारी चाहिए होता, जिससे खाद्य श्रृंखला बिगड़ सकती थी। अगर इंसानी इलाकों के पास होता तो यह इंसानों और मवेशियों के लिए जानलेवा साबित हो सकता था। अगर आपको ऐसे ही वीडियो में रुचि है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।